What's up guys, फिर से वापस आ चुका हूं मैं नए वीडियो के साथ। एंड आज के वीडियो में मैं और सॉल्टी बात करेंगे फ्री फायर के चलते हुए सारे चीजों के बारे में। क्या गेम बैन हो रहा है? बहुत लोग बोल रहे हैं एंड्रॉइड में गेम नहीं है, बहुत लोग बोल रहे हैं ऐप स्टोर से गेम हट गया है, इसके ऊपर आज चर्चा करने वाले हैं। सो ज्यादा वक्त इंतजार करते हुए शुरू करेंगे आज के वीडियो। आप सब लोगों को पता है क्या करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को। एंड ऑब्वियसली बात है सॉल्टी के चैनल को मैं जरूर से लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो उसके चैनल को भी जाके आप लोग सब्सक्राइब कर लेना। ज्यादा वक्त इंतजार करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। बहुत लोग बहुत सारे स्पेकुलेशन सोच रहे हैं, हम लोगों का आदत ही है कि हम लोग ज्यादा कुछ सोच लेते हैं। तो पहली बात, पूरे सुबह से एक न्यूज बहुत जगह फैला हुआ है, दैट इज कि ऐप स्टोर से गेम गायब हो चुका है। अभी जस्ट कुछ देर पहले मेरे फोन पे काफी सारे इंस्टा पे डीएम आ रहे हैं कि प्ले स्टोर में भी गेम नहीं है। एंड एज आई सेड कि इंट्रो में मैं और सॉल्टी इसके ऊपर ओपिनियन पास ऑन करेंगे एंड क्या रिएक्शंस हो सकते हैं एंड क्या अपकमिंग चीजें हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इससे हो सकता है, उसके ऊपर थोड़ी सी बातचीत करेंगे। सॉल्टी पहले बात तो वेलकम अगेन एंड व्हाट डू यू थिंक अबाउट दिस? देखो, देयर आर फ्यू थिंग्स व्हिच वी नीड टू कीप इन माइंड। ठीक है, ये सिचुएशन एक बहुत बड़ा सिचुएशन है, इट्स नॉट गोना हैपन लाइक कि इतना बड़ा गेम ऑल ऑफ अ सडन इट्स जस्ट गोना वैनिश लाइक दिस। अगर If the things that we're thinking ki shayad wo ban ho gaya ya fir it's not going to be played in the country or something like that ya fir jo lawsuit ke situations agar ye sab cheeze hote to fir official confirmations aate obviously iske upar bahut se detail mein charcha karenge aur but again mera jo point hai that is agar ban hota which obviously is in the case because humko pata hai ki kuch din pehle AVCG ka ek bahut hi bada announcement hua tha and Free Fire is a very big part in that, right? So ban ka koi situation nahi hai. As far as ban was concerned, jab PUBG Mobile ban hua tha tab China ke sath kuch relations tha, data theft ke bare mein kuch relations tha. That's not gonna happen with Free Fire as well because Free Fire is based out of Singapore. So wo bhi situation is yahan pe lagu nahi hota hai. If you think about the lawsuit that had happened a few days ago again, exactly right, but again humko abhi tak Crafton se bhi koi official notice nahi aaya ki they have done a lawsuit ke naam pe lawsuit humko dekhne ko mil gaya online mein. It's still a rumor, it's still not confirmed from Crafton side as well ki they've actually put a lawsuit on Apple, Garena and Google. But agar wo hota bhi and agar uske liye agar game ban ho jata to fir dono Garena as well as Crafton dono sides announcements aate, but that is not the case as well. As far as I'm concerned, aur mujhe lagta it's just a server problem. I feel like it's more of a technical issue because itna bada game, it's never gonna vanish like this all of a sudden. And jaise ki aapne kaha ki AVGC hai, government ne bhi ek budget allot kar diya hai, Modi ji ne khud kaha hai ki employment mil raha hai isse, main hum log khud employees hain, we are an official casters, wahan se hame ek source of earning milta hai. To obviously baat hai, koi bhi nahi chahega ki ek aisa game jo itne sare hamare community ke casters ko, players ko and even content creators ko and even hamare jo esports aspirants ko itna mauka de raha hai, जैसा कि बोला कि वैनिश करने कोई नहीं देना चाहेगा। एंड अगेन एक और चीज़ कि ये पहले भी हो चुका है एंड आई थिंक मैं ऑरा का वीडियो देख रहा था कुछ देर पहले ही एंड उन्होंने भी कहा कि लेट्स नॉट अज्यूम थिंग्स कि ये बैन हो गया है, ये बेतू की बातें एक्चुअली नहीं करते क्योंकि रादर देन गिविंग ऑन और पासिंग ऑन द करेक्ट थिंग एंड हम लोग यू नो डराने लग जाएंगे फिर तो हो गया था, मतलब लाइक बीइंग रिस्पॉन्सिबल मेंबर ऑफ दिस कम्युनिटी ऑब्वियसली बात है हम लोग ये नहीं करेंगे, बट हाँ हैव अ ट्रस्ट ऑन गरीना कि ट्रस्ट करो उन पे, वो खुद ना खुद कुछ ना कुछ सोल्यूशन जरूर से ला के देंगे। एक ही चीज़ कहना है दैट इज कि फ्री फायर को अपने ऐप स्टोर से अगर आपको मिल नहीं रहा अभी के लिए, ऑब्वियसली बात है मेरे फोन में भी नहीं है, मेरे पास भी एप्पल का डिवाइस है सो आई एम ऑल्सो नॉट हैविंग दैट, बट गेम इंस्टॉल्ड है, मैंने अनइंस्टॉल नहीं किया, तो मैं भी आप लोगों को एक ही चीज़ रिक्वेस्ट करूँगा कि अनइंस्टॉल मत करो जब तक आ नहीं जाता है गेम। और एक और चीज़ दैट इज कि आई थिंक एंड्रॉयड में भी फ्री फायर मैक्स अवेलेबल है, तो मैक्स भी सेम स्पीड ऑन करता है तो आप मैक्स पे अपना गेम चालू रख सकते हो। सॉल्टी आई थिंक आपने एंड्रॉयड पे एक स्क्रीनशॉट यहाँ पे जरूर डाल दूंगा सो दैट यू नो बोथ द पर्सपेक्टिव आपको क्या चल रहा है। Exactly. It's the same thing basically. अगर आप मैक्स पे खेल पा रहे हो तो फिर वेल एंड गुड, बट अगर आपके पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है वो गेम तो फिर डोंट डिलीट इट बिकॉज सर्वर्स अभी भी एग्जिस्ट करते हैं। अगर बैन हो जाता तो फिर सर्वर्स भी टेकन डाउन हो जाते हैं, दैट्स नॉट हैपनिंग। यू कैन प्ले द गेम इफ यू हैव इंस्टॉल्ड इट ऑलरेडी। एज फार एज इट्स प्रेजेंस ऑन द ऐप स्टोर और द गूगल और द प्ले स्टोर, या दैट्स इन डाउट, बट मुझे लगता है कि गरीना इज गोना फिक्स थिंग्स अप प्रीटी सून।
वही चीज है कि लेट्स हैव फेथ ऑन गरीना. गरीना सब कुछ सॉर्ट करेंगी क्योंकि वो खुद पब्लिशर्स हैं. दे ऑल्सो नो कि क्या उनके यूजर्स फेस कर रहे हैं प्रॉब्लम्स एंड उनके सारे के सारे उनके अराउंड रिवॉल्विंग सब कुछ चल रहा है. एंड ऊपर से फ्री फायर इंडिया चैंपियनशिप भी अराउंड द कॉर्नर्स ऑलरेडी. एफएफसी मोड कल ही खत्म हुआ है. क्लोज क्वालिफायर्स मोस्टली नेक्स्ट वीक से स्टार्ट हो जाएंगे. तो बहुत कुछ ऑन द लाइन है. हाँ थोड़े बहुत लोकल टूर्नामेंट्स हिट खा रहे हैं बट नॉट अ प्रॉब्लम. ये जब भी गेम में अपडेट आता है ये चीजें होती हैं. सो आई विल टेल कि वेट करो कुछ ऑफिशियल अनाउंसमेंट गरीना की तरफ से आएगा. अगर वो कुछ कंफर्मेशन देते हैं देन ओनली आप चीजें अज्यूम करना चालू करो. तब तक के लिए चिल करो. गेम जो है आपके पास फोन में वही खेलो. एंड अगर एक चीज जो मैंने और आपके वीडियो में नोटिस करना है, आई वुड स्पेशली वांट टू मेंशन इट, दैट इज कि उन्होंने कहा था कि गेम आईडीज बैन हुए हैं. तो अगर आपका आईडी वर्क नहीं कर रहा है माइट भी हो सकता है कि आपने किसी हैकर के साथ खेला है, विच इज अ गुड पॉइंट. एंड मैं उनको ही कोट कर देता हूं कि उन्होंने यही कहा कि अगर आपने खेला है ऐसे हैकरों के साथ तो शायद से आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है. एनीथिंग यू वांट टू ऐड अप? आई थिंक दिस शुड बी नथिंग. आई थिंक वी हैव मेंशनड ऑल द पॉइंट्स. जस्ट चिल करो, चिल करो. आ जा क्या यार, बड़ा गेम है, हम सबका प्यारा गेम है, कहीं नहीं जा रहा है. चिल. करेक्ट. सो आई थिंक यहीं पे वीडियो को समाप्त करते हैं. आई नो कि आप लोग बहुत ज़्यादा डर जाते हो. हम लोग वी आर इंडियंस, हमें पता है. मेरे को खुद ऐसा हो रहा था बट थोड़ा बहुत रिसर्च करना पड़ता है इसीलिए मैंने सुबह ही वीडियो नहीं डाला. नहीं तो आप लोग को पता है वी आर वेरी क्विक विथ मेकिंग अप वीडियोस. वीडियो बनाते, शूट करते, एडिट करते, डाल देते हैं आप लोगों के लिए. बट हाँ ये वीडियो आप लोगों को देखने को मिल रहा है. बट एनीवेज जैसे कि मैंने कहा वीडियो के शुरुआत में, सॉल्टी के चैनल को जाके आप लोग सब्सक्राइब कर लेना. उनका सेकंड चैनल है एंड उनका एक मेन चैनल पे जहाँ पे वो डिफरेंट टाइप ऑफ कंटेंट जो डालते हैं. तो दोनों चैनल का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा. मेरे चैनल को भी लाइक करना मत भूलना, सब्सक्राइब करना मत भूलना. टिल देन हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए. स्टे सेफ गाइस. मिलते हैं अगले कोई वीडियो के साथ.